तो दोस्तों आज मैं आपको लोगों के ऐसे ऐसे मजेदार कारनामे दिखाने वाला हूं जिसको देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। नंबर 1, जब एग्जाम केवल एक दिन बाद हो जिसकी तैयारी करता हुआ छात्र। नंबर 2, 1 दर्जन केले के साथ 4 काजू फ्री। नंबर 3, जब आप नाई को जाके बोले कि मेरे पास सिर्फ आधे पैसे हैं, उसी में बाल काट दो, जिसके तुरंत बाद का फोटो। नंबर 4, जब रोनाल्डो बिहार में पैदा होता तो ऐसा ही दिखता। नंबर 5, इसको देखकर लगता है ईमानदारी आज भी जिंदा है, वरना लोग खा पी कर भूल जाते हैं। बात तो सही है। नंबर 6, ये है पाकिस्तान का सबसे खूंखार अफसर, अब इसे देखकर हंसना मत। नंबर 7, बैंक लोन की किस्त भरते भरते आदमी की हालत। नंबर 8, ये है सरकारी नौकरी का असली फायदा। नंबर 9, क्या सही टाइमिंग है फोटो निकालने की, फोटोग्राफर को तो अवार्ड मिलना चाहिए। नंबर 10, यहाँ पेशाब करना मना है, हाँ जोर से लगे तो कर सकते हैं, ये नोटिस है या इनविटेशन।